रघु जी आपके लिए एक शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। बड़ी प्यार से बनाया शायरी को जी, सिर्फ आपके लिए। रघु जी, जिंदगी में हर किसी को अहमियत देनी चाहिए, कि जिंदगी में हर किसी को अहमियत देनी चाहिए, क्योंकि जो अच्छे होंगे वो साथ देंगे, कि जो अच्छे होंगे वो साथ देंगे, और जो बुरे होंगे वो सबक, जो बुरे होंगे वो सबक